हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे हैट्रिक 3 ड्रॉप का रिव्यू करेंगे। सबसे पहले हम हैट्रिक 3 का कंटेंट, बाद में उसका यूजेस, बाद में उसका ब्रांड नेम और लास्ट में उसकी प्राइस के बारे में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हैट्रिक 3 उसका कंटेंट 3 कंपोजिशन से बना हुआ है: पैरासीटामोल, फेनिरेमाइन और क्लोरफेनिरेमाइन। जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, 1 साल से कम उम्र यानी कि 1 मंथ से लेकर 12 मंथ के बच्चों के बीच में दी जाने वाली ड्रॉप है। जो बच्चे 1 से 2 मंथ के होते हैं उसको 5 ड्रॉप्स 3 टाइम देने हैं। जो बच्चे 4 मंथ से लेकर 6 मंथ के होते हैं उसको 10 ड्रॉप 3 टाइम देने होते हैं। और जो बच्चे 6 मंथ से लेकर 1 ईयर के होते हैं उसको 15 ड्रॉप 3 टाइम देने हैं। ये एरिस्टो का बना हुआ ब्रांड है और इसकी प्राइस है सिर्फ 42 रुपीज़। तो बच्चों, जो छोटे छोटे बच्चे हो उसके लिए बेहतरीन दवाई है। थैंक यू।